ये दो मुख्तलिफ हालात में इस मोटरसाइकिल पर ब्रेक लगाने का मंजर है। एक हालत में मोटरसाइकिल काबू से बाहर होकर स्लप हो जाती है, जबकि दूसरी हालत में मुस्तहकम रहती है। ये असल में IBS ब्रेकिंग है, सिस्टम को जाहिर करता है। जब घबराहट में स्टैंडर्ड ब्रेक को अचानक दबाया जाता है तो गाड़ी के पहिए लाक हो जाते हैं, जिससे वो स्लप होकर गाड़ी का कंट्रोल खो बैठते हैं, खास तौर पर गीली सड़कों पर। लेकिन EBS सिस्टम के साथ निजाम कैलिपर्स को पल्सिंग ब्रेक प्रेशर भेजता है, पहियों को मुकम्मल तौर पर लाक होने से रोकता है और यहां तक कि ब्रेक लगाते वक्त भी मोटरसाइकिल को मोड़ने की इजाजत देता है। ये कंट्रोल शुदा ब्रेकिंग जो स्लप नहीं होती, IBS की वजह से लाखों लोगों की जान बचाती है।